हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे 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 कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद की जय। हरे कृष्ण आत्माराम प्रभु हरे कृष्ण दंडवत सतीश प्रभु हरे कृष्ण धनंजय हरे कृष्ण प्रियेश अभिनव हरे कृष्ण ओम नमो भगवते वासुदेवाय ओम नमो भगवते वासुदेवाय
भगवते वासुदेवाय ओम नमो भगवते नारायणं नमस्कृत्यम् चैव नरोत्तमम् देवीं सरस्वतीं व्यासम् ततो जयमुदीरये नष्टप्रायेषु अभद्रेषु नित्यं भागवत सेवया भगवते उत्तम श्लोके भक्तिर्भवते नैष्टिके नमो रीडिंग फ्रॉम श्रीमद् भगवद गीता एज इट इज chapter 2 contents of gita summarized text number 46 so today we'll read yesterday kon padhe the kal kon padha tha jitne padhe the ha सतीश प्रभु पढ़े थे तो आज आत्माराम प्रभु पढ़े हरे कृष्ण प्रभु जी यावान अर्थ उद्पाने यावान उद्पाने सर्वत संपूर्णो तोदके तावानस वर्षेव वेदेषु ब्राह्मणस्य विज्ञानतः Translation. All purposes served by a small well can at once be served by a great reservoir of water. Similarly, all the purposes of the Vedas can be served to one who knows the purpose behind them. Purport. The rituals and sacrifices mentioned in the Karma Kanda division of the Vedic literature are meant to encourage gradual development of self-realization. And the purpose of self-realization is clearly stated in the 15th chapter of Bhagavad Gita 15.15. The
पर्पस ऑफ स्टडिंग द वेदास इज टू नो लॉर्ड कृष्णा द प्राइमेवल काउज ऑफ एवरीथिंग. सो सेल्फ रियलाइजेशन मीन्स अंडरस्टैंडिंग कृष्णा एंड वंस इटर्नल रिलेशनशिप विथ हिम. द रिलेशनशिप ऑफ द लिविंग एंटिटीज विथ कृष्णा इज ऑल्सो मेन्शंड इन द 15th चैप्टर ऑफ भगवद गीता 15.7. The living entities are parts and parcel of Krishna. Therefore, revival of Krishna consciousness by the individual living entity is the highest perfectional stage of Vedic knowledge. This is confirmed in the Srimad Bhagavad Gita 3.33.7 as follows. Aho Bata सब पाचो तो गरियान याज जी हरे वरतते नमः तुभ्यम ते पुस्तापस ते जुहु वह संसर नूर आर्य ब्रह्म चूर नाम ग्रानति ये ते. ओ माय लॉर्ड ए पर्सन हु इज चैंटिंग योर होली नेम ऑल्दो बॉर्न of a low family like that of a chandal is situated on the highest platform of self-realization. Such a person must have performed all kinds of penances and sacrifices according to Vedic rituals and studied the Vedic literatures many times after taking his bath in all the holy places of pilgrimage. Such a person is considered to be the best of the Aryan family. So one must be intelligent enough to understand the purpose of Vedas without being attached to the rituals only, and must not desire to be elevated to the heavenly kingdoms for a better quality of sense gratifications. It is not possible for the common man in this age to follow all the rules and regulations of the Vedic rituals, nor is it possible to study all of the Vedanta and the Upanishads thoroughly. It requires much time, energy, knowledge, and resource to execute the purposes of the Vedas. This is hardly possible in this age. The best purposes of Vedic culture is served, however, by chanting the holy name of the Lord as recommended by Lord Chaitanya, the deliverer of all fallen souls. When Lord Chaitanya was asked by a great Vedic scholar, Parakshananda Saraswati, why he, the Lord, was chanting the holy name of the Lord like a sentimentalist instead of studying Vedanta philosophy, the Lord replied that his spiritual master had found him to be a great fool and thus asked him to chant the holy name of Lord Krishna. He did so and became ecstatic like a madman. In this age of Kali, most of the population is foolish and not adequately educated to understand Vedanta philosophy. The best purpose of Vedanta philosophy is served by inoffensively chanting the holy name of Lord. Vedanta is the last word in the Vedic wisdom, and the author and knower of Vedanta philosophy is Lord Krishna. And the highest Vedantist is the great soul who takes pleasure in chanting the holy name of Lord. That is the ultimate purpose of all Vedic mysticism. Hare Krishna Prabhuji. Hare Krishna Prabhu, thank you very much. So very beautifully explained by Srila Prabhupada. Yesterday we discussed Lord Krishna is advising Arjuna
to come out of the three modes of material nature, which is actually the subject matter of the Vedas, the Vedic literatures. So यहाँ पे कृष्ण बता रहे हैं अगेन कि ऑल पर्पजेस सर्व बाय स्मॉल वेल कैन एट वंस बी सर्व बाय ग्रेट रिजर्वर ऑफ वाटर. जिसके पास बड़ा सा बहुत बड़ा लेक है तो उसके पास कुएं की जरूरत नहीं है, क्योंकि कुआं का पर्पज क्या है, पानी उससे लेते हैं हम लोग, पीते हैं, पानी निकाल कर नहाते हैं, है ना. एंड दैट इज सॉल्व्ड, दैट इज ऑल्सो सॉल्व्ड बाय द ग्रेट रिजर्वर. इफ समबडी हैज ग्रेट रिजर्वर, इट इज नॉट रिक्वायर्ड. सिमिलरली ऑल द पर्पजेस ऑफ द वेदर्स कैन बी सॉल्व्ड टू वन हु नोज द पर्पज बिहाइंड देम. जब तक हमको ये पर्पज पता नहीं है कि हम लोग क्यों वैदिक लिटरेचर पढ़ना है, तब तक हमारा कोई पर्पज सॉल्व नहीं होगा. अगर हमको ये पता चल गया तो फिर सारा पर्पज सॉल्व हो गया, एवरीथिंग इज सॉल्व. तो इसलिए कृष्णा 15 चैप्टर में बताए, 15.7 में पढ़ेंगे हम लोग, सॉरी 15.15 में बताए हैं. तो प्रभुपाद पहले बता रहे हैं कि ये जो कर्मकांड में वेद का जो कर्मकांड पोर्शन है, जिसमें रिचुअल सेरेमनीज सैक्रिफाइसेस बताया गया है, वो सब करने के लिए क्यों बताया गया है, क्योंकि बद्ध जीवों को थोड़ा अट्रैक्टिव चीज नहीं दिखाएंगे तो वो लोग नहीं आएंगे. इसलिए पहले अट्रैक्ट करने के लिए बद्ध जीवों को कर्मकांड दिखाया गया कि आप ये करो, ये करने से आपको वो मिलेगा, ये करने से वो मिलेगा, ये करने से वो मिलेगा, सैक्रिफाइस करने से आपको इन स्वर्ग प्राप्ति होगी, स्वर्ग में बहुत सारे अप्सराएं हैं उनके साथ आप सुख भोगोगे, एंजॉय करोगे. तो ये सब जो दिया गया है, लोभ दिखाया गया है कर्मकांड में, ये बद्ध जीवों को अट्रैक्ट करने के लिए, एटलीस्ट दे विल बी अट्रैक्टेड टू वैदिक लिटरेचर, वैदिक नॉलेज. तो अट्रैक्शन के जैसे हम लोग किसी को अट्रैक्ट करना चाहते हैं, उसको बढ़िया सा खाना फाना ये करके, या फिर बढ़िया सा अरेंजमेंट करेंगे, डिनर पार्टी करके उनको बुलाएंगे, फिर बुला के वहां पे हमारा पर्पज सॉल्व करेंगे. तो वैसे ही कृष्ण भी चाहते हैं, कृष्ण ही वो जो कर्मकांड दिए हैं वेद में, इसीलिए दिए हैं ताकि बद्ध जीव अट्रैक्ट होकर उधर जाए, और उधर जाके फिर धीरे धीरे अपने आप को एलिवेट करे. अपने आप को एलिवेट करेगा, धीरे धीरे वो रिचुअल्स फॉलो करेगा, फिर धीरे धीरे उसका क्लीननेस होगा, उसका कॉन्शियसनेस फिर थोड़ा आगे बढ़ेगा, ऐसे होते होते वो आगे बढ़ता रहे. लेकिन ये टाइम टेकिंग प्रोसेस, टाइम तो लगेगा लेकिन धीरे धीरे एलिवेशन होता है. इसलिए प्रभुपाद यहाँ बता रहे हैं, ऑल पर्पजेस विल बी सर्व्ड व्हेन वन नोज व्हाई द वैदिक लिटरेचर इज मेंट फॉर. It is meant for gradual elevation and self-realization of conditioned soul. A self-realization के लिए ही वैदिक लिटरेचर है, और उसका अल्टीमेट पर्पज क्या है. सेल्फ रियलाइजेशन का मतलब प्रभुपाद यहाँ बता रहे हैं, समझा रहे हैं. सेल्फ रियलाइजेशन मतलब है टू नो कृष्णा एंड टू नो आवर रिलेशनशिप विथ कृष्णा. That is self-realization. Self-realization का और कोई मीनिंग नहीं है. कभी कभी हम लोग उल्टा तरीके से सोचते हैं, इधर उधर भी सोचते हैं, लेकिन वो है नहीं. Actual meaning क्या है self-realization? To understand Krishna
and to understand our relationship with Krishna. इसलिए कृष्ण ही बताते हैं 15.15 में वेदेश्च सर्वैर अहमेव विद्य सर्वस्य चाहम हृदि सन्निविष्टो मत्तः स्मृतिर ज्ञानम अपोहनम च उसके बाद बताते हैं वेदेश्च सर्वैर अहमेव विद्य लास्ट लाइन है वेदेश्च सर्वैर अहमेव विद्य मीन्स वेद अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव ऑफ द वेदिक लिटरेचर वेद इज टू नो कृष्ण टू अंडरस्टैंड कृष्ण कृष्ण बता रहे अहमेव वेद्य टू नो कृष्ण टू नो हिम इज द अल्टीमेट पर्पज ऑफ वेद प्रभुपाद यहां पर वही चीज एक्सप्लेन कर रहे हैं अल्टीमेट गोल ऑफ वेदिक लिटरेचर इज सेल्फ रियलाइजेशन And self-realization, what is the meaning of self-realization? The meaning of self-realization is that to know Krishna, to know the Supreme Personality of Godhead, to know the Absolute Truth, and to understand the relationship of ours with Krishna. Okay? तो ये 15 चैप्टर में बताया गया है फिर प्रभुपाद आगे बता रहे हैं कि हमारा रिलेशनशिप क्या है वी आर पार्ट एंड पार्सल ऑफ कृष्णा बट वी हैव अ पर्टिकुलर रिलेशनशिप विद कृष्णा एंड वी हैव टू रिवाइव दैट रिलेशनशिप बाय प्रैक्टिसिंग डिवोशनल सर्विस भक्ति योग के माध्यम से हम लोगों को वो रिलेशनशिप को रिवाइव करना है इसलिए श्रीमद भागवतम कैसे रिवाइव करना है आगे प्रभुपद बता रहे हैं कि श्रीमद् भागवतम का एक वर्स वो कोट किए हैं बता रहे हैं अहो बतस्व पचोत गरियान यज जिह्वाग्रे वर्तते नाम तुभ्यम एक चांडाल के फैमिली में अगर कोई जन्म लिया हो वो बहुत भाग्यवान और भाग्यशाली और सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण व्यक्ति है अगर वो आपका नाम अपना जिह्वाग्र अपने जिह्वा में ले रहा है यज जिह्वाग्रे वर्तते नाम तुभ्यम और आपका नाम उसका जिह्वाग्र जिह्वा में आ रहा है यद्यपि वो चांडाल के फैमिली में भी जन्म लिया है वो सबसे महत्वपूर्ण व्यक्ति है सबसे इंटेलिजेंट पर्सनालिटी है वो तेपुस तपस्त क्यों वो इम्पोर्टेंट है क्यों वो महत्वपूर्ण व्यक्ति है तपस तपस्ते जुहु शुष्णुर आर्य ब्रह्मोंचुर नाम गृणंति एते ब्रह्मांचुर नाम गृणंति एते इसलिए वो महत्वपूर्ण व्यक्ति है कि वो सारा कुछ कर चुका है अपना जीवन में जितने सैक्रिफाइस है पेनांसेस है वैदिक रिचुअल्स है सब कुछ कर चुका है और सारा होली प्लेसेस में नहा चुका है सारा पिलग्रिमेज घूम चुका है सब कुछ कर चुका है इसलिए वो हरिनाम कर रहा है बैठ के आपका नाम कीर्तन गा रहा है तो इसलिए जो व्यक्ति हरिनाम करते हैं हरिनाम संकीर्तन में पार्टिसिपेट करते हैं वो व्यक्ति कोई साधारण व्यक्ति नहीं हम लोगों को कभी नहीं समझना चाहिए कि जो व्यक्ति हरिनाम संकीर्तन में आ रहे हैं या फिर पार्टिसिपेट कर रहे हैं या फिर हरि संकीर्तन कर रहे हैं हरिनाम का जप कर रहे हैं वो व्यक्ति कोई साधारण व्यक्ति नहीं है वो सारा वैदिक रिचुअल्स कर चुके हैं सारा वैदिक लिटरेचर पढ़ चुके हैं और सारा होली प्लेसेस में नहा चुके हैं सारा पिलग्रिमेज भी कर चुके हैं कोई ऑर्डिनरी व्यक्ति नहीं है इसलिए चैतन्य महाप्रभु बताते हैं जो भी कोई एक बार हरे कृष्ण महामंत्र जप करते हैं या फिर कृष्ण का नाम लेते हैं
उनको हम लोगों को प्रणाम करना चाहिए। तो इसलिए दे आर द मोस्ट इंटेलिजेंट पर्सनालिटीज बिकॉज दे अंडरस्टूड द पर्पज ऑफ द वैदिक लिटरेचर। सारे वेदांत वैदिक लिटरेचर एवरीथिंग। तो ऐसे ही घटना घटी थी चैतन्य महाप्रभु के लीला में। चैतन्य महाप्रभु जो संन्यास लेकर जा रहे थे वृंदावन की ओर, तो रास्ते में बनारसी और कहीं कहीं जगह जगह पे रुकते थे, और वहां पे जितने भी इम्पर्सनलिस्ट वेदांतिस्ट सब लोगों को भक्त बना के जा रहे थे, सारे जगह घूम घूम के जा रहे थे। तो वैसे ही बनारस में जब पहुंचे, बनारस में जब संकीर्तन शुरू किए, सारे लोग बनारस के पागल जैसे चैतन्य महाप्रभु के पीछे गा गा कर नृत्य करत करके घूम रहे थे। सारे लाखों हजार लाखों लाखों लोग चैतन्य महाप्रभु जहां जा रहे थे गा गा के उनके पीछे पीछे सब जा रहे थे, सब हरे कृष्ण महामंत्र का कीर्तन कर करके सब जा रहे थे। और ये देखकर कुछ इम्पर्सनल वेदांतिस्ट उनको ये बात खटका नहीं, अच्छा नहीं लगा, क्योंकि वेदांतिस्ट जो होते हैं वो खाली वेदा वेद ही पढ़ते हैं, दिन रात वेद ही पढ़ेंगे, वो सोचेंगे यही ही मोक्ष का मार्ग है, और भगवान को इम्पर्सनल एज ए पर्सन दे डोंट एक्सेप्ट, थिंक भगवान इज इम्पर्सनल। चैतन्य महाप्रभु ऐसे व्यक्ति से मिले, नाम था उनका प्रकाश आनंद सरस्वती। प्रकाश आनंद सरस्वती बड़े बड़े स्कॉलरली विद्वान व्यक्ति थे, वेदांतिस्ट थे, और उनके कई शिष्य थे, फॉलोअर्स थे। तो एक बार वो लोग चैतन्य महाप्रभु को इनवाइट किए, एक स्टेज था जहां पे उन लोगों का रोज चलता था प्रोग्राम, तो वहां पे चैतन्य महाप्रभु को इनवाइट किया गया। चैतन्य महाप्रभु पहुंचे वहां, बड़े हम्बुल दैन्य भाव से जाकर नीचे जाकर बैठ गए। जब नीचे बैठ गए प्रकाशानंद सरस्वती को अच्छा नहीं लगा। प्रकाशानंद सरस्वती देखे इतना तेजवान व्यक्ति जिनके शरीर से मुख से तेज निकल रहा हो, बड़े सुंदर कांतिमय दिव्य पुरुष, और वो नीचे बैठ गए। प्रकाशानंद सरस्वती स्टेज के ऊपर से आकर उनको उठाए, उठा के पूछने लगे, आप ही से मिलने के लिए हम इंतजार कर रहे थे। चैतन्य महाप्रभु बोले हमारा स्थान यही है, ठीक है हम यहीं पे। प्रकाशानंद सरस्वती उनको उठाकर पूछने लगे, बोले आप सन्यासी हैं, सन्यासी होकर आपको ये नाचना गाना शोभा नहीं देता है, और खाली गा रहे हैं नाच रहे हैं, लेकिन सन्यासियों का मतलब होता है, सन्यासी वो लोग होते हैं जो लोग वेदांत का स्टडी करते हैं, वैदिक लिटरेचर पढ़ते हैं। चैतन्य महाप्रभु बोले हम लोग अभी पढ़े प्रभुपद क्या लिखे। चैतन्य महाप्रभु बोले कि मेरा गुरु जो है मुझे बहुत मूर्ख समझकर मुझे केवल बोले हैं कि आप वेद नहीं पढ़ पाएंगे, आप क्या गाओ, हरे कृष्ण महामंत्र का गान करो, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण महामंत्र का गान करते रहो। तो प्रकाशानंद सरस्वती पूछे कैसे क्यों। चैतन्य महाप्रभु फिर शास्त्रों से कई कई श्लोक कई वर्ष उनको सुनाए,
हरेर्नामैव केवलं कलौ नास्त्येव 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 गतिरन्यथा इति षोडशकं नाम्नां कले इति षोडशकं नाम्नां बहुत सारे वर्सेस है जिसमें कलि कल्मष नाशनम नातः परतर पाए सर्ववेदेषु दृश्यते। ऐसे कई वर्ष कई शास्त्रों में से चैतन्य महाप्रभु उनको सुनाए कि जो हरि नाम है, इवन श्रीमद् भागवतम में ये जो वर्ष है अहो वतस्व पचोत गरियान इसको भी बताए। कई लोग सुनाने के बाद प्रकाशानंद सरस्वती को समझ में आ गया कि हरिनाम जो करते हैं वो सबसे बहुत ही इंटेलिजेंट क्लास ऑफ पीपल है। तो फिर प्रकाशानंद सरस्वती और उनके जितने अनुचर थे सब हरिनाम करने लगे और हरि संकीर्तन फिर जोर जोर से हुआ उसी पेंडल में, और वो लोग सब चैतन्य महाप्रभु के फॉलोअर बन गए। तो इसलिए हरि संकीर्तन हरिनाम संकीर्तन का बहुत ही महत्व है। तो इसलिए वेदांत का जो वेद है, वेद का जो पर्पस जानते हैं, दोजो नो द पर्पस ऑफ वेदिक लिटरेचर्स, ऑल द पर्पसेस आर फुलफिल्ड फॉर देम। अगर हम नहीं जानते हैं तो कर्मकांड इधर उधर फॉलो कर रहे हैं, करना चाहिए क्योंकि कृष्ण ऐसे बनाए हैं, डिजाइन किए हैं कि हम लोगों को धीरे धीरे वो एलिवेट कराएगा। लेकिन हम लोग अगर भक्त लोगों के संग रहकर भक्ति का प्रैक्टिस करेंगे, भक्ति का अभ्यास करेंगे और डेली भगवान का नाम कीर्तन और भगवत गीता का अध्ययन करेंगे तो सब कुछ हमारे लिए सब सारा पर्पज फुलफिल हो सकता है। Purpose of studying the Vedic literature, fulfilling all the rituals, taking bath in all the holy rivers, all the pilgrimage, visiting all the pilgrimages, doing all the penances, sacrifices, everything. सब कुछ सारा purpose fulfill हो जाएगा। इसलिए बहुत सुंदर तरीके से प्रभुपाद समझाएं। Thank you very much. For your kind association. Thank you all. Hare Krishna. Hare Krishna, Atmaram Prabhu. Hare Krishna, Prabhuji. Namaskaram. Prabhuji, आज हमने चर्चा किया कि सारे जो वेदांत है सभी का सार है कि हरि का नाम लेना, भगवान का नाम लेना, भगवान कृष्ण का नाम से बड़ा कुछ भी नहीं है काम करना इसमें। और हमने चर्चा किया कि जो है कि लोग कितना भी नीच कुल में जन्म ले उससे फर्क नहीं पड़ता है, भले ही वो चांडाल के कुल में भी क्यों नहीं जन्म ले, मगर अगर वो वहां पर भी भगवान का नाम ले रहा है तो उससे बड़ा जाति कोई नहीं है। तो जाति वो अपने कर्म से बना सकता है, केवल उसमें जन्म लेने से कुछ नहीं होगा। तो कितना भी नीच जाति है वहां पर वो अगर भगवान का नाम ले रहा है तो वो सबसे ऊंचा जाति का माना जाएगा। और फिर बताया गया कि जो बहुत से ज्ञानी लोग होते हैं, स्कॉलर लोग होते हैं, वो जो है वेदांत को बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंस देते हैं, वेदांत ही पढ़ते हैं। और यहाँ पर महाप्रभु खुद अपने से बताए कि सारे वेदांतों का सार भगवान कृष्ण ही हैं और उनको जानना ही सारे वेदांतों का सार है। बहुत जगह जो है बहुत पिलग्रिम जाने घूमने या फिर बहुत गंगा नहा लेने से भी
बहुत ज्यादा नहीं होगा, जो है कि अगर हम पाप करते हैं और जाके गंगा नहा लेते हैं तो इसका मतलब यह नहीं है कि हमारा पाप धुल जाएगा। वो शरीर का जो ऊपर का आवरण है वो जरूर धुल सकता है, लेकिन जो हमारे अंदर में, जो मन में, जो हमारे अंतरात्मा में जो मैल बैठा हुआ है, वो उसको धोने के लिए एक इस कलयुग में जो है कि हरि के नाम के अलावा, मतलब भगवान के नाम के अलावा, जो कृष्ण भक्ति है, जो हमारा महामंत्र है, महामंत्र के जाप करने से ही वो मैल जो है वो धुल सकता है। तो ये चर्चा हुई, और सबसे बहुत ज्यादा जोर दे के बताया जा रहा है कि जैसे कहीं हमने पढ़ा भी था कि सत हरि भजन जगत सब सपना। तो जो भी ये हमारा जगत जो देख रहे हैं, जो कर रहे हैं, ये सब एक सपना के तरह है, और एक ही सच्चाई है कि जो हम भगवान का नाम लेते हैं, भगवान कृष्ण का नाम लेते हैं, वो सारे वैदिक वेदांत जितने भी हम लिटरेचर पढ़ते हैं, सारे लिटरेचरों का सार यही है कि कलयुग केवल नाम आधारा, कलयुग में हम भगवान का नाम लें, और जो भी व्यक्ति भगवान का नाम ले रहा है इस कलयुग में अपने सारे इंद्रियों को कंट्रोल में कर वो प्रभु भक्ति में लगा हुआ है, उसको कभी भी साधारण नहीं समझना चाहिए। वो बहुत ही असाधारण व्यक्ति है, और हमें वैसे व्यक्तियों का संग करना चाहिए, वैसे भक्तों की सेवा करनी चाहिए जो प्रभु नाम में लगे हुए हैं, क्योंकि वही व्यक्ति एक कनेक्टर है जो हमको, हमारे आत्मा को परमात्मा में जोड़ सकते हैं, क्योंकि जीव उसी परमात्मा का एक अंश है, और यहाँ पर जन्म लेने के बाद वो एक भूल सा जाता है यहाँ पर, जो अपने विषयों के चक्कर में कि हम क्या हैं। तो वी आर द पार्ट एंड पार्सल ऑफ लॉर्ड कृष्णा, वी हैव डिस्कस टूडे, तो वी शुड नॉट फॉरगेट आवर प्राइम ड्यूटी। तो आवर प्राइम ड्यूटी इज टू चैंट लॉर्ड कृष्णा नेम। तो ये जो है हमारा प्राइम ड्यूटी है, जैसे तभी कोई, जैसे हमारा शरीर है, तो ये शरीर में एक आत्मा निवास करती है, जो कि अगर आत्मा चले जाए तो इसको बॉडी बोलने लगते हैं हम, दिस इज जस्ट ए बॉडी, पार्थिव शरीर है हमारा। तो हम लोग रोज खाना खाते हैं, तरह तरह का खाना खाते हैं, तो वो जो खाना है वो बॉडी के लिए है, बट वो बॉडी जो जिसके कारण जीवित है वो आत्मा, आत्मा का भोजन जो है वो डेली भगवान का नाम लेना और भगवान का भजन कीर्तन ये करना, वो हमारे आत्मा के लिए है। तो जो है इसको बहुत प्रॉपरली समझने की जरूरत है आजकल के समय में और ज्यादा, क्योंकि कई बारी अगर जैसे हम लोगों को समझाने का प्रयास करें कि आप इस तरह से करें, तो लोग मजाक मजाक में कर देंगे कि अरे इन सब चीजों का एक समय होता है, ये सब चीज 40 साल 50 साल के बाद का चीज है, तुम अभी से ये शुरू कर दिया, ये सब अभी खाओ पियो मौज करो एंजॉय करो, ये सब जनरली सुनने को मिलता है। मगर हाँ, कोई भी नहीं जानता है कि आप कल हैं या नहीं हैं, कोई भी ये नहीं जानता है, इसीलिए हमें आज से ही जो अच्छा काम है वो जल्द से जल्द ही शुरू करना चाहिए। हम कहाँ जान रहे हैं कि हम 5 साल के बाद रहेंगे कि नहीं, कल रहेंगे कि नहीं रहेंगे, तो इसीलिए हमें हमेशा प्रभु भक्ति में लगे रहना चाहिए, कल पे नहीं छोड़ना चाहिए। हरे कृष्णा प्रभु जी, ये सब चीज आज हमने सीखा। हरे कृष्णा प्रभु, थैंक यू वेरी मच, वेरी ब्यूटीफुल, थैंक यू। हरे कृष्णा सतीश प्रभु। हरे कृष्णा प्रभु जी, धन्यवाद प्रणाम। आज श्लोक से सबसे इम्पोर्टेंट जगह की प्रभुपाद बताते हैं कि जो पर्सन भगवान का नाम या चैंटिंग करते हैं, चाहे किसी भी कुल के हो, वो सबसे हाईएस्ट प्लेटफॉर्म है सेल्फ रियलाइजेशन का। सेल्फ रियलाइजेशन का मतलब प्रभु जी बताए कि हम भगवान और
आत्मा का, भगवान और हमारे बीच का कनेक्शन। तो वो जो भगवान का चैंटिंग करते हैं चाहे किसी भी कुल का हो, जिसने भी बताया गया था चंडाल कुल, वो भी जो डॉग ईटर होते हैं, चाहे किसी भी कुल के हो, वो बेस्ट सेल्फ मतलब बेस्ट प्लेटफॉर्म में आते हैं। तो वो बेस्ट प्लेटफॉर्म पर आते हैं। तो आज हमने देखा कि इस वेद का पर्पस क्या है। वेद का पर्पस जो है वो है सेल्फ रिलेशन कराना, जिसमें जो हमारा भक्ति हो होता है वो अबव सेंस ऑफ ग्रेटिफिकेशन से हो, सेंस ऑफ ग्रेटिफिकेशन से हो। आज इसमें एक चीज देखा कि एक बनारस का एग्जांपल देते, आपने बताया कि कैसे मतलब एक मतलब जो जिसको वेद मतलब जिसको पढ़ने लिखने का ज्ञान नहीं था, लेकिन उसने प्रभु भक्ति से ही अपनी प्रभु भक्ति मतलब प्रभु नाम से ही भक्ति का संदेश पाया। तो कभी कभी होता है क्या, अनपढ़ आदमी भी अगर सत्संग करे, अच्छे लोगों के साथ ले, अच्छा भगवान के साथ ले, तो उनमें भी भक्ति का मार्ग प्रकाशित होता है। तो हमेशा आदमी को अच्छे संगति में रहना चाहिए। अगर वो अनपढ़ भी है, नहीं भी जानता है, तो वो मतलब उस सत्संग के माध्यम से और प्रभु भक्ति की चैंटिंग के माध्यम से वो आसानी वो भगवान को प्राप्त करता है। हालांकि भगवान की भक्ति इतना आसान नहीं है, बट भगवान की भक्ति अगर हम सत्संग करेंगे, अच्छे जनों की सेवा करेंगे, लोगों के वेदों को पर्पस का समझेंगे, सेल्फ रिलेशन को जानेंगे, तो हम हाईएस्ट प्लेटफॉर्म पर जा सकते हैं। ये जो प्रभु का चैंटिंग जो है ना, वो प्रभु चैंटिंग जो है वो पिलग्रिमेज इधर उधर घूमने से बेटर है, तो वो हाईएस्ट प्रायोरिटी पर है। तो एक चीज, कल मैं भी गया था, तो जैसे फोन आ गया था, तो मैंने बताया क्या कर रहे थे उस समय, तो मैंने बताया कि प्रभु भक्ति, बोले कि ये सब चीज में क्यों लग गए हैं, अभी ये सब चीज खेलने कूदने का उम्र है, ये सब चीज है। तो उस समय तो मैंने जवाब नहीं दिया, लेकिन बोले फिर समझ में आया कि प्रभु भक्ति का कोई टाइम नहीं होता है। तो आज आज क्या है, कल क्या है, कल किसी ने देखा है। तो हमें प्रभु भक्ति हमेशा करने, क्योंकि प्रभु भक्ति पहले भी हम जान चुके हैं कि छह नहीं होती है। तो अगर आज की भक्ति करेंगे तो उसका वो मतलब बियॉन्ड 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 कर्म से बंधा हुआ है। सॉरी। सो हमें प्रभु की भक्ति नियंत्रण करना है, वेद के पर्पस को जानना है, और हमें जो भी भक्ति करनी है वो बियॉन्ड अट्रैक्टिव फॉर्म से करने, क्योंकि कर्म कांड में बहुत सारे अट्रैक्टिव फॉर्म दिए गए हैं। अट्रैक्टिव चीज बनाया गया है, तो उससे हमें बियॉन्ड जाना करना है। तो आज का पर्पस यह है कि हमें भगवान का नाम लेना है, चैंटिंग करना है, ताकि हम सेल्फ रिलेशन हो सके, भगवान को एक दूसरे से कर सके, और उसके लिए सत्संग और प्रभु की भक्ति निरंतर करते रहना चाहिए। प्रभु जी आज के माध्यम से थैंक यू। चैतन्य महाप्रभु जो है वो कृष्ण है, सतीश प्रभु जानते हैं आप ये चीज। चैतन्य महाप्रभु जब गए थे बनारस, हे कृष्ण इज द सुप्रीम पर्सनालिटी ऑफ गॉडहेड, लेकिन वो प्रकाशानंद सरस्वती को सिखाना चाहते थे, तो इसलिए वो दैन्य भाव में अपना आचरण किया उनको। लेकिन चैतन्य महाप्रभु बड़े स्कॉलर थे, बड़े विद्वान थे, हैं जानते हैं ना। चैतन्य महाप्रभु वो कृष्ण है। चलो बढ़िया, वेरी गुड, वेरी नाइस, आप अपना बात भी रखे, बढ़िया, थैंक यू वेरी मच, ब्यूटीफुल। हरे कृष्ण, नेक्स्ट इज हरे कृष्णा कुंदन।
थैंक यू सर, ऑलरेडी सारा कुछ एक्सप्लेन किया है उसमें। आज हम लोग मेजर लर्निंग हम लोग का ये है कि जो वैदिक स्क्रिप्चर जो पढ़ने का जो मेन पर्पस जो है यहाँ पे जो बताया गया है, श्रीला प्रभुपाद बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किए हैं कि जो कर्म कांड है, और यहाँ पे सर ने भी बताया कि जो जितने भी मेटेरियलिस्टिक पीपल हैं उनका जो जो हेवेनली प्लैनेट्स का जो अट्रैक्शन होता है वो दिया जाता है ताकि वो उस तरह से वैदिक स्क्रिप्चर को वो पढ़ें और जो है सेल्फ जो रियलाइजेशन है वो आए। बट यहाँ पे जो हम लोग अभी तक जितना भी हम लोग का लर्निंग है उससे हम लोग ये देख सकते हैं कि जो जो ग्रेजुअल एलिवेशन और जो सेल्फ रियलाइजेशन है, तो हम लोग जो है पार्ट एंड पार्सल ऑफ लॉर्ड कृष्णा। तो जो सेल्फ रियलाइजेशन का मतलब ये है कि हम लोग को भगवान के बारे में जानना, लॉर्ड कृष्णा के बारे में जानना, और उनके साथ जो लविंग रिलेशनशिप बिटवीन जो है लॉर्ड कृष्णा के साथ, तो हम लोग को वो अगर हम लोग बना पाते हैं तभी हम लोग सेल्फ रियलाइजेशन जो होता है हम लोग आता है। और यहाँ पे और मेंशन किया गया है जो कलयुग में जो कि जो कास्ट सिस्टम जो है वो हम लोग का जो है वो जो हम लोग जिस फैमिली में बर्थ लेते हैं उसके अकॉर्डिंग हम लोग को वो कास्ट और हम लोग जो है डिवाइड हो जाते हैं। और जो ब्राह्मण होते हैं जो कि आजकल जो ब्राह्मण जो क्वालिटी होता है वो डिग्रेड हो गया है, लाइक वो जो जितने भी जो जो फोर लिम्स ऑफ धर्म होते हैं वो लोग फॉलो नहीं, मीट ईटिंग ये सब गैम्बलिंग ये सब करते हैं। तो यहाँ पे जो बताया गया है कि जो कास्ट जो है जो कि जो लोअर कास्ट भी अगर भगवान का जो अगर नाम लेता है तो वो हाईएस्ट जो प्लेटफॉर्म होता है सेल्फ रियलाइजेशन का उस पर वो लोग रहते हैं अगर भगवान श्री कृष्ण का वो चैंटिंग करते हैं। तो ये चीज यहाँ पे बताया गया है। और जो एक और इसमें हम लोग समझ सकते हैं कि जो भगवान श्री कृष्ण के चरण कमल में जो रहते हैं तो वो इजिली जो है वो एलिवेट होते हैं। और यहाँ पे जो हम लोग देख सकते हैं इस कलयुग में ऑलरेडी सर ने इसमें बताया है कि सिर्फ हरि का नाम है जिसमें हरिर नाम केवलम कलोब नास्तेव घटेर न था। तो सिर्फ हरि नाम से ही हम लोग जो है सिर्फ एलिवेट हो सकते हैं। और इसका जो है जो बेस्ट हम लोग देख सकते हैं कि जो भगवान का जो फॉर्म है जो चैतन्य महाप्रभु इस कलयुग में जब आए थे तो वो यही वो जो हरि नाम संकीर्तन जो है उसका ही सिर्फ वो बताया कि यही एक माध्यम है जितने भी लोग जो वैदिक स्क्रिप्चर और जितने भी रिचुअल्स बहुत सारे हैं वो फॉलो अगर करें तो सिर्फ वो हेवनली प्लेनेट पे ही जाएंगे और वो इस डेथ एंड बर्थ के साइकिल में ही रहेंगे। तो एक एज ए इंजॉयर ही वो सिर्फ इस जो है वो सिर्फ वो एलिवेट हो पाएंगे। लेकिन अगर जो हरि नाम संकीर्तन जो सिर्फ भगवान श्री कृष्ण के नाम और हरि नाम लेके सिर्फ वो उच्चारण करके और वो सबको उस तरह से ये करेंगे तो उस पाथ पे लेके आएंगे तो वो जो है वो एलिवेट करेंगे भगवान श्री कृष्ण के चरण कमल में और वो कभी भी वो जो डेथ बर्थ जो साइकिल है उससे हम लोग निकल सकते हैं। तो हम लोग को भी जो चैतन्य महाप्रभु का जो बताया गया इंस्ट्रक्शन है हम लोग को फॉलो करना चाहिए और जो वैष्णव है और जो गुरुजन है हम लोग को हमेशा उनकी बात मानना चाहिए और हम लोग उसके उसके थ्रू जस्ट उनके इंस्ट्रक्शन अगर हम लोग फॉलो करें तो हम लोग इजिली इस प्लेनेट से हाईली प्लेनेट सिस्टम पे हम लोग जा सकते हैं। तो ये चीज़ आज हम लोग देखें। हरे कृष्णा। हरे कृष्णा धनंजय। हरे कृष्णा सर। आत्माराम प्रभु, सतीश प्रभु, कुंदन प्रभु। तो वेरी नाइस डिस्कशन एंड देर आर टुडे वी हैव द मोर लर्निंग वी हैव। सो सर ने डिस्कस भी किए है कि द मेन लर्निंग पॉइंट दैट वी हैव टूडेज पर पार्ट द वेदांत फिलोसोफी एंड द डेवलपमेंट ऑफ द सेल्फ रियलाइजेशन and how can really develop the self realization that Prabhupada quoted that there are chapter 15.15 and the 15.7 and sir ne discuss kiye and that we have understand that what is self realization to understand Krishna and second one to relationship with the Krishna. So to understand Krishna sir ने कहा कि
chapter 15.15 it is mentioned that sarvasya chaham hridi sannivishto matto smitir gyanam apahanam cha. Everything I am seated in everyone's heart, and from me the remembrance, knowledge, forgetfulness, everything comes. If we understand that everything comes from Krishna, then we have a belief that everything comes from Krishna and we are the part and parcel of Krishna. And second, it mentioned that Vedescha Sarve Aham Eva Veddo Vedanta Krita Veda Veda Eva Chaham. I am the compiler of the Vedanta and I am the knower of the all Vedas. So Bhagavad Gita is the compiler, compiled the all the Vedas, and it is all the Vedas we can find in Bhagavad Gita. Then we can understand that, yes, in that way we can realize the and develop the self-realization. And second one, that is the relationship with Krishna. So Prabhupada quoted that 15.7, that relationship with Krishna, that mamui vangsa jiva loke jiva bhuta sanatana manaho sastyandriyani prakriti sthani karshati. All the living entities are the conditioned soul. Due to their conditioned soul, they are struggling their life with the senses, including mind. So if they are, away from this conditioned soul or conditioned life by chanting the Hare Krishna Maha Mantra. तो सर ने डिस्कस किए हैं कि इन दिस एज ऑफ कोली इट इज मोर इम्पॉर्टेंट द नेम ऑफ द हरे कृष्ण महामंत्र एंड हाउ चैतन्य महाप्रभु स्टार्टेड द हरे कृष्ण महामंत्र दैट वी लर्न्ड फ्रॉम दिस डिस्कशन एंड एंड आल्सो इन दैट एज ऑफ कोली दैट इज प्रभु सर मेंशन दैट चैतन्य महाप्रभु इज नॉन डिफरेंट फ्रॉम कृष्णा. That we can understand in this that Vrindavan Lila, that when Krishna Radharani was met for the Krishna's prema, Krishna prema, and Brajavasis also, Krishna said in this next age I will give birth in this Radhika Dil or Krishna ka Hrida leke Bengal mein Chaitanya Mahaprabhu janam liye the. So in that way, Chaitanya Mahaprabhu is not different from Krishna, and the name of chanting of Hare Krishna Mahamantra also non different from Krishna. So, isliye in this age of Kali, to save from this, contamination, always we should chant the Hare Krishna Mahamantra, and asane bole ki that is also mentioned in Shastra that Harir Nama, Harir Nama. हरेर नामुई वा केवलम कलौ नास्ति नास्तेव नास्तेव गतिर अन्यथा. सो देयर इज नो अदर वे नो अदर वे नो अदर वे ओनली द चैंटिंग ऑफ द हरे कृष्ण महामंत्र ओनली कैन फ्री फ्रॉम द ऑल मटेरियल बॉन्डेज. तो इसलिए हरे कृष्ण महामंत्र इन दिस एज ऑफ कोली बहुत ही इम्पोर्टेंट है. और कई बार शास्त्र में सुना कई बार लेक्चर में भी ये कहते हैं कि इन दिस एज ऑफ कोली इज दी 4 लाख इयर्स ऑफ एज. उससे भी हम लोग जस्ट क्रॉस किए हैं ओनली अराउंड 5121 इयर्स, एंड उसमें से भी 5000 इयर्स महाराज परीक्षित ने मांग लिया था. तो अराउंड 121 आवर्स वी क्रॉस्ड. So in that way, we can understand in this age of Kali just started now. So Sotis Prabhu also given the examples that the peoples are saying, why you are doing the Prabhu Sankirtan? This is not the time and time now. There is more time. There have the time you can do in later. But we cannot understand this. The people are always reject the nice things because people are thinking if they are wasting their time, then people they do not know
why they are wasting time. But if they are doing in for Krishna's, for bhakti, but people think that they are wasting their time. So that is, we are doing late, too much late, although we are doing bhakti, but Prabhupada ne bhi shastra mein ye mention kiya hai ki jo hum log Hare Krishna Mahamantra kar rahe hai, jo hum log bhakti ke sath jude hai, ki aap pichle janam we devoted our service to our devotees. So that's why we just in this birth we are we came to the Krishna consciousness, and we are very much proud to say that ki due to the sir's association we are doing bhakti, try to more and more in Krishna consciousness, and Prabhupada also say we know our devotee. So Prabhupada answered that those who are following the Bhagavad Gita, those who are following the scriptures of the Bhagavad Gita, they are the real devotee. So in that context, always we should follow the Bhagavad Gita, and we can understand what is Bhagavad Gita, and in that way we can realize ourselves and realize whenever self-realizations come, then we can understand the Krishna. But this is the meaning of the self-realization that sir discussed today, that to understand the Krishna and the relationship with the Krishna. So always we should engage our mind and senses to Krishna's activities. I have learned today discussions. Hare Krishna. Thank you, Dhananjay. Beautiful. Hare Krishna. Priyas. I think Priyas is not there. Priyas, you are mute. Okay, might be is not there. Hare Krishna, Abhinav. Hare Krishna, sir. तो आज की क्लास में हमने आज के पटपट में हमने पढ़ा कि जिस तरह हमारे पास अगर बहुत लार्ज रिजर्वायर ऑफ वाटर होता है तो हमें किसी स्मॉल वेल की आवश्यकता नहीं होती है. तो उसी तरह अगर when we understand the purpose of Vedas, then all the purpose behind the Vedas are served. So what is the purpose of Vedas? हमने पढ़ा कि the purpose of Vedas is to understand our constitutional position and understand our relationship with God. और जब हम अपने भगवान के साथ अपने संबंध का बोध हो जाता है हमें, तो जो वेदास के पढ़ने का सारा पर्पस है, तब जाके सर्व होता है. बहुत लोग मतलब कलयुग में बहुत सारे कर्म कांड करते हैं और बहुत सारे लिटरेचर पढ़ते हैं, लेकिन वो अपना मतलब जो ट्रू रिलेशनशिप ऑफ उनका गॉड के साथ क्या है वो समझ नहीं पाते हैं. तो ऐसे में मतलब वेद पढ़ने का या कर्म कांड करने का कोई फायदा नहीं है. तो कलयुग में बहुत अक्सर जैसा कि सर बता रहे थे कि हम लोग बहुत सारे कर्म कांड करते हैं इस लालच में कि हम हायर प्लेनेटरी सिस्टम में जाएंगे और वहां जाके और भी ज्यादा सेंस एंजॉयमेंट करेंगे, लेकिन दैट इज नॉट ट्रू फॉर्म ऑफ एंजॉयमेंट. जो भक्ति है वही ट्रू फॉर्म ऑफ एंजॉयमेंट, और इसमें इतना ज्यादा एंजॉयमेंट है कि जैसा कि धनंजय प्रभु बता रहे थे कि भगवान श्री कृष्ण स्वयं चैतन्य महाप्रभु के रूप में जन्म लिए जस्ट टू experience that enjoyment of devotion, जो कि चैतन्य महाप्रभु राधा रानी के भाव से जब devotion करते थे भगवान श्री कृष्ण का, तो उसमें जो enjoyment था बस उसको experience करने के लिए भगवान श्री कृष्ण खुद जन्म लिए.
कलयुग में। तो यही हमने आज पढ़ा कि जो लोग हरि नाम करते हैं, जो लोग डिवोशन करते हैं, वो बहुत ही स्पेशल लोग होते हैं, और दैट इज इक्विवेलेंट टू ट्रैवलिंग ऑल द पिलग्रिमेज प्लेसेस और टेकिंग बाथ इन ऑल द होली प्लेसेस। और हमने पढ़ा कि हरि नाम ही जो है वो सारे वेद सार है। तो यही हमने आज पढ़ा सर। हरे कृष्ण। उसका जो है मूल उद्देश्य क्या था, उसका मूल उद्देश्य जो है यहाँ पे जो है वो बता रहे हैं कि अल्टीमेट पर्पस था वो था कि सेल्फ रियलाइजेशन। और सेल्फ रियलाइजेशन का जो है यहाँ पे सर ने जो है मतलब समझाया हम लोगों को कि सेल्फ रियलाइजेशन का मतलब ये है कि भगवान को समझना और हमारा और भगवान का जो परस्पर जो संबंध है उसको समझना। तो फिर यहाँ पे जो है कि कर्मकांड जो है कर्मकांड जो के अंदर जो इतने सारे रिसोर्स और सैक्रिफाइसेस दिए क्यों गए थे, तो वो जो है प्रभुपाद बता रहे हैं कि वो इसलिए दिए गए थे ताकि जो है लोग कम से कम उसके प्रति ही आकर्षित हो सके और धीरे-धीरे ही अपने जो है पहुंचे थे उसको जो है उसको हम एलिवेट कर सके। मगर दिक्कत इसके अंदर ये है कि आज के देश के अंदर जो है प्रभुपाद जो हम लोग आगे भी बता रहे हैं कि आज के देश के अंदर जो है जो वेदास के अंदर जो रूल्स रेगुलेशन जो है उसको उसको जो है फॉलो करते हुए रिचुअल परफॉर्म करना वो जो है आज के टाइम पे जो है पॉसिबल नहीं। और साथ साथ जो उपनिषद है वेदा जो फिलोसफी है उन सबको जो है अच्छे से समझना पढ़ना वो सब जो है पॉसिबल ही नहीं, उसको जो है हम लोग कर ही नहीं सकते। इसीलिए जो है यहाँ पे जो चैतन्य महाप्रभु आए तो उन्होंने जो है हमारे लिए एक आसान जो है वो मार्ग बता के गए कि भगवान का जो है नाम लेना, भगवान का जो है संकीर्तन करना, अगर हम लोग यही कर सके तो जो है वो जो है जो हम लोग जो है वेदास का जो है सार को जो है वो अच्छे से समझ सकते हैं। तो प्रभुपाद जो है हम लोग को यहाँ पे यही बता रहे हैं कि बीइंग एंड पार्ट एंड पार्सल ऑफ कृष्णा, हमारा जो रिलेशन था भगवान के साथ में जो है हम लोग बद्ध जीव होके जो इस संसार के अंदर जो बंध गए उसकी वजह से जो है हम लोग उसको भूल गए। हम लोग को जो है ये प्रयास करना चाहिए कि जो हमारा जो रिलेशनशिप है भगवान के साथ में उसको जो है हम लोग वापस से रिवाइव कर सकते हैं। और वो तभी जो है वो रिवाइव हो सकता है कि जब हम लोग रेगुलर जो है भगवान का जो है वो जो है चैंटिंग जो है वो उसको जो है परफॉर्म करते रहे और साथ ही साथ में जो है भक्तों का जो सान्निध्य है तो उसका जो है बहुत ज्यादा जो है वो जरूरी है। और साथ ही में जब तक किसी बोनाफाइड स्पिरिचुअल मास्टर की किसी गुरु की जो है हम लोग के ऊपर जो है कृपा नहीं होगी तब तक जो है हम लोग भगवान को जो है वो इतना जो है आसानी से जो है उनको नहीं समझ सकते। तो आज के जो है पर्पट से आज के श्लोक से जो है हम लोग को मेन चीज यही सीखने को मिला था कि जो वैदिक कल्चर के अंदर जो है जो वैदिक जो शास्त्र है उनके जो है मेन उद्देश्य क्या था वो जो है हम लोग को सीखने को मिला कि उसका जो है मेन उद्देश्य यही था कि जो है भगवान को जो है हम लोग किस तरह से प्राप्त करें और सेल्फ रियलाइजेशन जो है वो उसको जो है हम लोग किस तरह से प्राप्त करें। तो आज के श्लोक से ये सीखा सर। कृष्णा थैंक यू पीयूष। हरे कृष्णा। रोहित। हरे कृष्णा। आज के श्लोक में हम लोगों ने यही सीखा है कि प्रभु जब देखते हैं कि यहाँ पे जो भी मनुष्य है वो सही में अपना मतलब वो अच्छे से पूजा पाठ नहीं कर पा रहे हैं तो उन्होंने फिर कर्म कांड का विकास किया। कर्म कांड में उनको विशेष प्रकार मतलब बहुत सारा लोभ दिया गया कि वो यहाँ पे अच्छा कर्म करेगा तो उनको स्वर्ग लोक जाएगा या फिर स्वर्ग लोक में जाएगा तो ये फैसिलिटी है ये से मिलेगा। इसलिए उसको कर्म कांड में ही उसको धीरे धीरे प्रेरित किया गया कि वो भक्ति करे और वो उस भक्ति को करते करते वो अच्छे से मतलब करेगा तो मतलब स्वर्ग लोक में जाएगा। और ये साइंटिफिक प्रोसेस है ताकि लोग अच्छे से मतलब अपना कृष्ण भक्ति कर सके। और हम लोगों ने ये सीखा कि चैतन्य प्रभु जब बनारस गए थे एक बार तो वहां पे उन्होंने देखा कि
उन्होंने एक प्रोग्राम किया था जिसमें उन्होंने मतलब अपना कृष्ण भक्ति जब किए उसमें बहुत बहुत सारे लोग आए, उन्होंने देखा सब चीज तो बहुत सारे लोगों को मतलब अच्छा लगा। लेकिन बाद में वहाँ पे एक ऐसा भी ग्रुप था जो कि सिर्फ वेद का ज्ञान वेद पढ़ते थे और सुनाते थे, उसमें मुख्य रूप से एक थे प्रकाश आनंद सरस्वती महाराज जो कि यही काम करते थे, वो सिर्फ वेद का ही ज्ञान देते थे और वेद ही पढ़ते थे। उनको ऐसा लगता था उनके अनुसार कि वेद से ही मतलब कि मोक्ष का प्राप्ति हो सकता है। लेकिन जब कृष्ण भगवान चैतन्य प्रभु के बारे में जब कि यहाँ पे कोई आए हैं जो कि सिर्फ वेद से नहीं और भी कुछ मतलब करा रहे हैं, चैतन्य प्रभु को सभा में आमंत्रण किया तो चैतन्य प्रभु उनके सभा में जाते हैं, वो नीचे ही बैठ जाते हैं। तो जब चैतन्य प्रकाश आनंद सरस्वती को पता चलते हैं कि चैतन्य प्रभु नीचे ही आकर बैठ गए हैं तो फिर वो उनके पास जाते हैं और कहते हैं कि प्रभु आप इतने ज्ञानी हैं तो आप नीचे आकर क्यों बैठे। तब उन्हें वो बताते हैं कि जो जिसमें जितना ज्ञान रहता है वो उतना सरल रहता है, और फिर उन्हें बहुत सारे बात समझाने के बाद उन्हें ये समझाते हैं मोक्ष का प्राप्ति के लिए बस इतना ही है, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, इतना ही उसको सिखाने के बाद। तो फिर वो भी समझ जाते हैं कि कृष्ण मतलब मोक्ष का प्राप्ति इसी रास्ते से मिलेगा। और तो फिर वहां से वो सरस्वती आनंद महाराज भी समझ जाते हैं कि मतलब जो यही मोक्ष का प्राप्ति है इसी तरह से मोक्ष मिलने से। हरे कृष्णा, थैंक यू रोहित, वेरी ब्यूटीफुल, वेरी नाइस, थैंक यू। हरे कृष्णा सोनो। हरे कृष्णा, आज में हमने यही सीखा हरि नाम का भजन करना चाहिए सब और कीर्तन करना चाहिए, और जो गंगा स्नान करते हैं से उनका शरीर का मल धुलता है ना कि मन का। मन का धुलने के लिए सर हरि नाम का भजन या भगवान कृष्ण का भजन करना ही चाहिए, तभी जो है मन का पाप या मन का मल जो धुल सकता है। और जैसे कि चंडाल घर में भी जन्म होता है तो जाति से कोई मतलब ना है, भगवान कृष्ण का नाम लेने से बहुत ऊपर ही हो जाता है। जैसे कबीर भगवान या कबीर दास जी भी हैं, वो भी एक मछुआरे के घर में जन्म लिए थे, भगवान का भजन कीर्तन करते रहे, वो बहुत ऊपर चल गए, त्रिगुण से भी ऊपर हो गए, जीवन मृत्यु से बाहर निकल गए। लोग यही सीखे सर। We'll stop here today. Hare Krishna.